નમસ્કાર આપ જોઈ રહ્યા છો યુટીસી ન્યૂઝ ચૂંટણી પંચે આજે લોકસભા બે હજાર ચોવીસની ચૂંટણીઓની તારીખ જાહેર કરી છે અને તેની સાથે જ એક મહત્ત્વપૂર્ણ જાહેરાત પણ કરી છે જે સિનિયર સિટીઝન છે જે દિવ્યાંગો છે તેમના મત ઘરે જઈને પણ એકત્રિત કરવામાં આવશે આજે ચૂંટણી પંચ દ્વારા આ જાહેરાત કરતાની સાથે જ તેમણે જણાવ્યું કે દેશમાં પહેલીવાર આ પ્રયોગ સમગ્ર દેશમાં કરવામાં આવી રહ્યો છે અલગ અલગ વિધાનસભાઓમાં તો આનો પ્રયોગ કરવામાં આવ્યો છે પરંતુ આ વખતે મોટી સંખ્યામાં સિનિયર સિટીઝન અને દિવ્યાંગોના ઘરે જઈને પણ મત એકત્રિત કરવામાં આવશે आ एक नवतर प्रयोग चुटनी पंच द्वारा करवा आजे पत्रकार चुटनी पंचे पंच 85 प्लस जितने उनके हम घर जाके वोट लेने के लिए तैयार हैं नॉमिनेशन से पहले सबके घर में हम फॉर्म 12 डी पहुंचाएंगे देश के कुछ हिस्से में घर से वोटिंग हो चुकी है असेंबली इलेक्शंस में कुछ राज्यों में अभी नहीं हुई है अब इस बार पूरे देश में पहली बार ये व्यवस्था एक साथ लागू होगी कि जो पिचासी वर्ष से ऊपर के मतदाता हैं जो पर्सनस विद डिसेबिलिटी हैं 40 ईयर्स एंड 40 परसेंट से ज़्यादा की जिनको डिसेबिलिटी है वो सब के पास हम फॉर्म पहुंचाएंगे। अगर वो ये ऑप्ट करेंगे कि वो फॉर्म वो वो बूथ पर नहीं आना चाहते घर से करना चाहते तो हम घर में जाएंगे एक आदमी का वोट लेने घर में जाएंगे हालांकि हमारा तजुर्बा यह है कि ज़्यादातर लोग उस एज के बूथ पर आना चाहते हैं बिकॉज दे हैव कंसिस्टेंटली बीन पार्ट ऑफ आर पार्ट ऑफ आर डेमोक्रेसी उनको वॉल्टियर्स और व्हील की सुविधा वहां उपलब्ध रहेगी नाउ जब ये बूथ बनाए तो हमने अपने पर्सनल को जो टीम्स हैं उनको बहुत अच्छे से ट्रेन करके तैयार किया है दे आर सेंटिनल्स ऑफ डेमोक्रेसी आई मीन हमारे जितने एम्प्लॉयज हैं वो सब तैयार रहेंगे इस बात के लिए कि दैट वेयर एवर इट टेक्स दे विल वॉक एन एक्स्ट्रा माइल सो दैट बोटर्स डोंट हैव टू माइल पहाड़ के बर्फ़ में भी जाएंगे जंगल में भी जाएंगे नदी में भी जाएंगे घोड़े पर भी जाएंगे काठ के ब्रिज पर भी जाएंगे हेलीकॉप्टर से भी जाएंगे हाथी से भी जाएंगे बर्फ में भी चलेंगे म्यूल से भी जाएंगे सिर्फ हर जगह पहुंचेंगे इसलिए ताकि वोटर अपना वोट दे सकें मैं इसी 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 क्रम में आगे थोड़ी